नम्रता फ्रॉम रेड एफएम एंड वी प्ले बजाते रहो म्यूजिक रेड एफएम बजाते रहो सो गुड ओह माय गॉड सी दैट्स व्हाट आई सेड वी डू प्ले रेट्रो म्यूजिक बैक इन And you are a few stations. I'm from. I'm so excited to finally welcome. It's a star up way. So thank you so much, Mr. Atul Chauhan. Truly an honor. Itna warm welcome. मैंने तो मतलब मैं तो मोबाइल पे casually बैठी थी. मुझे नहीं पता था ऐसा invite है. You know, इतनी बार. So thank you so much. I'm overwhelmed with this. And thank you to all the rocking RJs who rock the city with their beautiful music. And we're going to talk a lot on health, fitness, and only the Retro Gym brand. So thank you, Mr. Atul. We're truly excited. I'm here for entire, 30 hours maybe now here. And thank you everyone and everyone in Dubai. I'm from Dubai calls me since I came from Dubai directly. Is it, you can see flight direct jati hai Dubai to Lucknow. All direct jati hai. I came directly and I'm like very fresh and we are all set. So people, I welcome you all to Retro Gym. If you come tomorrow, you get to meet me. Come on, let's do some great exercise. Let's not just talk fitness, but actually be fit. So I look forward to meeting all of you at Retro Gym today and tomorrow. This is the moment for you. Let us get together and rock. Besides that, we're going to rock on the radio channels as well. So I'll see you super soon. Thank you to Atul. Thank you everyone. And can we have you here? Yeah. Please come, please come. I can get your radio channel. You want to say because we can see the one. 92.7 Big FM. He's from Big FM. So we have Red FM and City. Radio City. Fever FM. Oh, sorry, Fever Bay, okay. I've just been interviewed on Fever FM for Navratri and Fever FM in Ahmedabad as well. Yes. Which I missed because I missed my flight from Dubai. But I had my interview regularly, and because you'll have also the retro music you'll play, right? Course. You'll have that also. Nasha. Yeah, of course. You'll have Nasha also. Here also you'll have? No, here. Okay, so he's here from. We have only Fever. FM Fever. Sorry. I do morning show. Achha, kaun sa show? Kaun si music chalate hain? We play that music. Only gives you perfect music to work out. Yeah, of course. Just listen to the music. Romance is in the air because it's all about love finally. And you know, you need to fall in love with yourself, and what better than music. So thank you. We have Fever FM also. The sare ke sare top RJs yahan par hain. और मुझे बात नहीं करनी चाहिए आज इसके बात करने से. नहीं नहीं एक्चुअली आप रेडियो जो कि रह चुके हैं ना. So like वो आदत दिख रही है वो अच्छा है लेकिन नहीं मतलब वो दिख रहा है वो जैसे बात करने का एक तरीका है ना वो दिख रहा है कि हाँ इनके अंदर भी है ना कहीं आरजे वाला कीड़ा जो है ना वो समय है वो रहा है और रहेगा वो not anymore वो बहुत दूर है so we all come closer. नहीं नहीं आप ही कीजिए. आपको आना तो आप ऐसे कीजिए ना आप ऐसे आइए. लेकिन आप ही कीजिए बिकॉज वो बहुत दूर हो रहा है. रेट्रो जिम के बारे में जानते हैं थोड़ा सा. सर आप बताए मतलब ये लाइफ शो देखिए रेट्रो एक विजन है फिटनेस को लेके. हाँ जी. और हम लोगों ने अभी रिसेंटली वैसे बिलोंग तो हम लोग रियल एस्टेट से करते हैं. नया वेंचर है नया डाइवर्सिफाइड बिजनेस है हम लोगों का. तो नो डाउट रेट्रो को हम लोग एक ब्रांडिंग के वे में लेके जा रहे हैं. जैसा कि आप लोगों ने पूरे शहर में होर्डिंग्स के माध्यम से आपने जो ऑडी में जो भी एड्स चल रहे हैं जैसे मैडम को हायर किया गया ब्रांड एम्बेसडर. वी आर थैंकफुल टू गिविंग अस की यूनिक बिजनेस. इन्होंने मुझको रियल्टी दिया. तो नो डाउट एक जो रेट्रो है अपकमिंग फिटनेस चैन इन इंडिया. अभी हम लोग नेक्स्ट जो लॉन्च कर रहे हो झांसी और उसके नेक्स्ट ग्वालियर एंड आगरा. मैं झांसी में हूँ 22nd ऑफ दिसंबर. मैं झांसी में आ रही हूँ 22nd दिसंबर. तो झांसी एंड ग्वालियर एंड आगरा. तो नो डाउट एक बड़ा विजन के साथ हम लोगों ने इसको स्टार्ट किया है. और अभी रेट्रो का फेस वन आप लोगों ने देखा होगा अगर आप लोग जिम में गए हो. जो आपने वहाँ का एम्बियंस देखा जो फेस टू जा रहा है उसमें हम लोग लेके आ रहे हैं कम्बाइंड बिलियर्ड्स टेबल टेनिस है ना योगा मेडिटेशन सेपरेट क्रॉसफिट और बहुत ही ह्यूज कैफेटेरिया. जस्ट लाइक आप उसमें हर चीज जो दुनिया की जितनी भी न्यूट्रिशन है हमारे जो भी सेफ है वो आपको प्रोवाइड कराएंगे. तो बस रेट्रो एक विजन है नॉट ओनली हेल्थ क्लब एक विजन है क्योंकि जब विजन होता है तभी वो चीज स्प्रेड होती है. बिल्कुल सही. थैंक्स. ठीक है आपसे कुछ पूछ सकते हैं आप क्योंकि आप तो सिटिंग है अगर आप लोग बैठ के बात करना चाहिए. हाँ जी हम लाइव चाह रहे थे तो हम सब वीडियो में आना चाह रहे थे तो एक एक लाइन सब कह दो अपने अपने चैनल के बारे में एंड फिटनेस के बारे में. आप तो यूं ही चेंज करते हो हम लाइव सब बटे हो गए कमेंट सर ऐसे नहीं होता ऐसे नहीं होता. आप उल्टा कर दीजिए वो फिर से उल्टा कर दीजिए. आप उल्टा बोलेंगे ना सर फोन उल्टा हम उसी की बात कर रहे हैं. रेट्रो जिम यस रेट्रो जिम अभी मैं विजिट करके आया हूँ. दैट्स अ फैबुलस जिम हमारे किदवई नगर में कानपुर शहर में खुल गया है. मतलब कानपुर शहर में ऐसी भी कई सारी चीजें हैं जहां हम विजिट कर सकते हैं. मतलब काफी सारे लोगों का ये कहना होता है कि यार वीकेंड्स हैं कहाँ जाएं क्या करें.
अपने थोड़ा फिटनेस पे ध्यान ले लो इन रेट्रो जिम विच इज फर्स्ट क्लास जिम. अभी मैंने फर्स्ट फेज देखा बट सेकंड फेज के बारे में काफी सारी तारीफें हो रही हैं. इतनी ज्यादा तारीफें मतलब मैंने पैम्पलेट्स वगैरह में देखा है. इट्स लुकिंग फैबुलस. प्लीज विजिट रेट्रो जिम. और थोड़ा सा डिस्टेंस को इशू मत रखना. दैट्स मतलब लोग जो विकास नगर पे रहते हैं जो गुरुदेव साइड रहते हैं उनको लगता है अरे बड़ा दूर है यार. दूर है बट आपको सर्विसेज इतनी फर्स्ट क्लास मिलेंगी ना कि आपको कहो आप कहोगे कि यार मेरे जो पैसा जा रहा है ना दैट्स वर्थ इट. सर आप मेरे को काट रहे हो मैं ही बोल रही हूं मुझे काट. एक्चुअली वो भी आना चाहते हैं ना आप इधर. ओके ओके ओके. हां बोलिए बाबा. नहीं आप सिमरन आपसे जानना चाहूंगा आप तो कई सालों से फिटनेस में हैं. सो लाइक आप 2013 में क्या आपको पसंद है पिलाटे क्रॉसफिट एनिमल फ्लो क्या आपका मुझे मुझे जो पर्सनली मुझे पसंद है मैं आई एम अ कंप्लीट ग्रुप एक्स फ्रीक. सो आप कभी भी ग्रुप में कुछ भी करो वेयर पीपल स्माइल एंड आई एम हैप्पी. तो जब मैं जिम में भी जाती हूँ तो सब लोग मुझे स्टेयर इसलिए करते हैं क्योंकि मैं सब उल्टा पुल्टा करती हूँ बिकॉज आई एम द वन हु लिसन्स टू माय हार्ट. ओके सिंस आई बीन अ मास्टर ट्रेनर माईसेल्फ इन ग्रुप एक्स बट बिकॉज मुझे वक्त नहीं मिलता तो मैं इतना नहीं जा पाती. तो जब मैं जाती हूँ तो फॉर एग्जाम्पल यू नो जहाँ पर हम बैक स्ट्रेच करते हैं मैं वहाँ पर अपना एब स्ट्रेच करूँगी इन अ वेरी डिफरेंट वे एंड इट्स एब्सोल्युटली फिनोमिनल बिकॉज आई फील मैं आई एम सो क्लोज टू माई सेल्फ कि मैं मेरे मसल्स मुझसे बात करते हैं कि कैन वी डू दिस कैन वी डू दिस. सो एवरीथिंग व्हाट आई डू इज जस्ट यू नो आई डू इट ऑन माई ओन. सो व्हेन आई एंटर द जिम एवरीवन सेज ओ गॉड शी इज कम आज वो क्या करेगी एंड मुझे भी नहीं पता होता है. एंड दे से हाउ डू यू मुझे पूछते हैं हाउ डू यू डू हाउ डू यू प्लान ऑल दिस. मैंने कहा आई डू प्लान. इट इज जस्ट या इट इज व्हाट यू फील. सो आई एम इन लव विद माई सेल्फ आई लव हाउ आई परफॉर्म थिंग्स. तो जैसे हमने जब मैं लास्ट टाइम गई थी हमारे जिम में फॉर द शूट यू नो वी वर ऑल डूइंग वर्कआउट्स एंड वेर वी हैड यू नो द डिफरेंट इक्विपमेंट्स आई वाज शोइंग देम लाइक डिफरेंट. अच्छा ऐसा भी होता है अच्छा ऐसा भी होता है अच्छा ये भी कर लेती है अच्छा ये भी होता है. मैंने कहा वो सब कुछ होता है इफ यू आर वेरी फ्लेक्सिबल एंड यू लव व्हाट यू डू यू नो यू आर इन अ परफेक्ट जोन. सो अभी आपने कहा कि आपके पैसे बिल्कुल वेस्ट नहीं होंगे. पैसे तो छोड़ ही दो बिकॉज the health and happiness what you get is beyond any measure. And plus जो दूर की बात हो रही है आजकल हम ग्लोबल citizens हैं so I don't think दूर तो कोई बहाना होना चाहिए. बट कानपुर में ये थोड़ी सी टेंडेंसी है कि कुछ चीजें अरे यार बहुत दूर है तो उनको लगता है कि नहीं यार हाँ खुशी मिल रही है बट वो चाहते हैं कि सारी चीजें ना उनके ऐसे आजू बाजू में आ जाए. तो दैट्स मेरे पास इसका बहुत अच्छा हल है. अच्छा तो हाँ बिल्कुल ये बिल्कुल दूर नहीं है. आप चाहे ऑटो रिक्शा में यहाँ पे कैब्स भी है ना एंड मेट्रो भी मेट्रो हो टैक्सी हो या अपनी पर्सनल कार हो या अपनी पर्सनल एसयूवी हो यू हैव योर म्यूजिक विद यू एंड यहाँ पे सारे आजेज हैं भाई आ जाइए. सो इट इज योर जॉब टू गिव देम गुड म्यूजिक कि वो जिम आते आते आपकी म्यूजिक सुनते हुए आएंगे तो बोर नहीं होंगे उन्हें लंबा नहीं लगेगा. And they will be all charged up to rock. Yes, absolutely. अगर Red FM Retro Gym में Red FM sir होगा ना तो मेरे ख्याल से वहाँ एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जो कि bore हो सके. मतलब back to back बजाते रहो music with some exercises with some cardio and with some weight training तो मेरे ख्याल से that's और so if you have any ख्वाहिश of music so please सारे के सारे यहाँ पर हैं प्लीज आवाज यहाँ पे आ जाइए. आज इज आई हियर टू विन योर हार्ट सो नथिंग इज फार ऑफ. रेट्रो जिम इज द प्लेस टू बी एंड यू सी द इक्विपमेंट्स दे आर एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली ऑफ इंटरनेशनल रिप्यूट सिंपली टू गिव अस द बेस्ट वर्कआउट इन मिनिमम टाइम. सो इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट कि हमें डेढ़ घंटा ही वर्कआउट करना है. डेढ़ घंटा उसमें से 45 मिनट्स आप चिल आउट करो अपने फ्रेंड्स से मिलो एंड यू कैन हैव योर हेल्थ फूड. 45 मिनट्स इज गुड इनफ बट यू ऑट टू कम देयर बिकॉज जब हम 45 मिनट्स आते हैं ऑफकोर्स वी मेक फ्रेंड्स देयर एंड वी डू लॉट ऑफ वर्क देयर टू बिकॉज इट्स ऑल अबाउट बीइंग इंटरैक्टिव एंड डू हैशटैग अस ऑन रेट्रो जिम. हमारे साथ क्या होता है काफी आलसी लोग होते हैं कानपुर में एक्चुअली. अच्छा ऐसा है? हाँ, बहुत से लोग ऐसे लग रहे हैं. हम नहीं है एक्चुअली. मुझे एक बात जो अच्छी लगी अभी रेट्रो जिम की बहुत अच्छी बात लगी मैं ये बताना चाहूंगा सबको कि अब क्योंकि जिम तो कर ही रहे हैं लोग लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो हमें पता चल रहा है कि क्रॉसफिट समथिंग नो यस ये कानपुर में थोड़ा सा नया है. तो और आपने क्रॉसफिट को इंक्लूड किया ये बहुत अच्छा पॉइंट है. मैं पर्सनली मुझे फर्स्ट टाइम है ये एनिमल फ्लो आ सकता है एनिमल फ्लो भी आ सकता है एंड इसके अलावा बहुत सारी योगा और बाकी सारी चीजें तो बट क्रॉसफिट इज लाइक बहुत जरूरी है. अच्छा अभी मैं विजिट करके आया था तो ऐसा लगा था मतलब होता है ना कि एक दिन जाएंगे दूसरे दिन नहीं जाएंगे ऐसे ही होता है हमारे साथ.
लेकिन अगर रेट्रो जिम आप ज्वाइन करते हैं तो एक दिन दो दिन तीन चार दिन मतलब जाते जाओगे आप, मतलब मन नहीं करेगा वहां से आने का। देखिए कुछ कहना चाहूंगा, जो मेरे आर्किटेक्ट ने प्लान किया और जो मेरे मेंटर मिस्टर मनोज प्रसाद भंडेकर बिलोंग फ्रॉम महाराष्ट्र इन नागपुर, ओके, तो मैंने ये बोला कि जब मैं जिम जाता था तो मुझे लगता था 45 मिनट में हमको एग्जिट करना है। अच्छा। इंटर करने में एक मन मार के कि भाई अब क्योंकि फिट रहना है तो जाना है, लेकिन जिम ऐसा बनना चाहिए कि लोगों को फील हो कि मैं आया हूँ 45 मिनट के लिए लेकिन मुझे जाना चाहिए एक घंटे बाद, तीन घंटे एक बहाना ढूंढे बैठने का, इवन की जिम का मैनेजमेंट ये बोले की सर क्या कर रहे हैं आप, मतलब इनडायरेक्ट वे वो ये चाहता है कि अब आप जाए क्योंकि आपका एक्सरसाइज पूरा हो चुका है। तो ऐसे जिम हमने ऐसा कोशिश किया है, ऐसे नहीं जिम बन गया है खत्म होने के बाद, डिफरेंट जिम कार्डियो अलग से कर सकते हैं। ये तो हम लोग फील कर रहे हैं, इवन जितने भी फीडबैक आ रहे हैं हमारे पास क्लाइंट्स के कि सर यहाँ से जाने का मन नहीं कर रहा, एक एनवायरमेंट जो एक सफोकेशन होता है बाथरूम से लेके स्टीम से लेके और जो एक अंदर से जो एक हम लोगों के अंदर जो स्वेटिंग होती है, तो नो डाउट उसमें ये लगता है कि जल्दी से भागिए, एसी का इम्पैक्ट उतना पड़ता नहीं, तो हम लोगों ने वेंटिलेशन का विशेष तौर पे ध्यान दिया है जो बहुत ही मार्केबल है। सबका दिल जीत, अगर आप लोग थोड़ा सा कुछ मैडम से हेल्प टिप्स या कुछ चीजें वो भी करेंगे।